गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स सकाल गुरुत्वपूर्ण खबर में पुणी थे आपण को स्वागत करछि मोजिद ता फ्रेंड्स प्रत्येक दिन भली बहुत गुड़े बचा बचा खबर सहित जहाँकि योजना नियुक्ति नुआ नुआ बड़ बड़ घोषणा सहित राजनीति भली गुरुत्वपूर्ण यह खबर भितर रही महामारी केते आक्रांत केउ जिलू केते सुस्थ होती संपूर्ण खबर आम यह भिडियो मध्यम रही तेणु आपण मैंने 2 मिनिट अधिक समय दे यह भिडियो को शेष पर्यंत देखंतु एवं आज दिन खबर जानापी आपन को कौन भिडियो किंबा न्यूज पेपर देखा पड़ोनी से चलतु डेरी नक भिडियो पर नजर पकड़ा पूर्व जदि आम चैनल नुआ हो भिडियो देखुं तो तले दिखाई नाली रंगर सब्सक्राइब बटन को क्लिक कर पाखे घंटी चिन्ह को देवे ऑल नोटिफिकेशन दबाई दिंतु कारण प्रतिदिन एमती लाटेस्ट अपडेट हेल्पफुल वीडियो सर्वप्रथम पाइबापी आम सह जोड़ हो रही था जहाद्वारा आम जब नुआ वीडियो आणु आपण पाखे पहुँच सर्वप्रथमे। नंबर 1 सरकार आनिले जानवाहन को नहीं नुआ नियम केंद्र सरकार यातायात सुरक्षा को लगातार भाव में सुधारिबा दिगरे काम करिसेंती एवं यही कारण किसी नियम परिवर्तन करा तेबे यही निकट में मंत्रालय नुआ गाइडलाइन बाइक यात्री द्वारा रही तेबे गत मासरे एक गाइडलाइन कहुला जे बाइक दुई पट एवं ड्राइविंग सीट पछरे हैंड होल रहिबो तेबे यार अर्थ पछरे रहुतिबा लोकन को सुरक्षा देबा एवं अधिकांश बाइक रे यही सुविधा नाही यासह बाइक पछरे दुई पटे फुट स्टैंड मध्य रहिबा बाध्यतामूलक कर दिया जायछि तेबे गाइडलाइन कहुछि जे बाइक पछर चकरे बाम पटे अतिक्रम अधा अंश कवर हेबा दरकार जहाँफल पछरे बसुवा लोक कपड़ा चकरे पशि न जाए। नंबर 2 आज आरंभ हेबा मैट्रिक सप्लीमेंटारी परीक्षा आज आरंभ हेबा मैट्रिक सप्लीमेंटारी परीक्षा किंतु नुआ नियम अनुଯାयी 100 मार्क परिवर्ते 80 मार्क छात्र छात्री परीक्षा देवे तेबे 30 मार्क सब्जेक्टिव एवं 50 मार्क ऑब्जेक्टिव परीक्षा देवे आउ चलित वर्ष मल्टीपल चॉइस रे परीक्षा हेबा एवं राज्य में 22,649 छात्र छात्री ए परीक्षा देवे तेबे मैट्रिक सप्लीमेंटारी परीक्षा आसंता 24 तारिख में शेष हेबा एवं 2.5 घंटा परिवर्ते 2 घंटा देवे छात्र छात्री परीक्षा तेबे एथिपे राज्यव्यापी 241 केन्द्र परीक्षा केन्द्र करायाछि एवं खाता देखापाई 20 मूल्यांकन केन्द्र करायाछि तेबे महामारी पे माध्यमिक शिक्षा बोर्ड पक्षरु एही समस्त व्यवस्था मध्य करायाछि। नंबर 3 आसिला एसबीआई को नहीं बहुत बड़ खबर देशर सबुठारु बड़ बैंक भारत स्टेट बैंक निज ग्राहकों को पुणी एक झटका देछि जहाँकि एफडी रे सुध दर कम कर देछि तेबे एसबीआई 2 कोटी टंकार कम रिटेल डोमेस्टिक टर्म डिपोजिट सुध 1 ରୁ 2 वर्षर अवधि में 0.20% पर्यंत ह्रास कर देछि अर्थात एबे एसबीआई रे एफडी मिलुथिबा फायदा कमी जिवो एवं यह पूर्व एसबीआई 27 मे रे फिक्स्ड डिपोजिट सुध दर ह्रास करथिला एवं एथिरे सीनियर सिटीजन को 5 वर्ष किंवा अधिक अवधि पर रिटेल टर्म डिपोजिट 30 बेसिस पॉइंट को अतिरिक्त प्रीमियम मिलिबो एवं एसबीआई विकेयर जमा योजना 31 डिसेम्बर 2020 पर्यंत जारी रहिबो। नंबर 4 भारत में खूब शीघ्र आरंभ हो पारे कोवैक्सीन वैक्सीन ट्रायल भारत में पुणी थे खूब शीघ्र महामारी औषध कोवैक्सीन ट्रायल आरंभ हो पारे तेबे डीजीसीए मंजूरी मिलवा पर भारत में यह परीक्षण आरंभ हेबो एवं ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी सेप्टेम्बर 6 रे टीका परीक्षण को रोकी थिले मात्र सेरम इंस्टीट्यूट भारत में परीक्षण जारी रखिथिला तेबे सेप्टेम्बर 9 रे डीजीसीए आपत्ति करने को सेरम ट्रायल को रोकी थिला तेबे महामारी टीकार सबुठ आगे रही कोवैक्सीन वैक्सीन एवं यह तृतीय पर्याय ट्रायल रही ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी एवं आजेस्टेनिका यह मिलित भाव विकसित करछंती तेबे भारतर पुणेर सीरम इंस्टीट्यूट यार पार्टनर रही तेबे सेरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया भारत में कोवैक्सीन ट्रायल पुणी थोड़ी ड्रग्स कंट्रोल ऑफ इंडिया मंजूरी पर यह आरंभ कर। नंबर 5 स्वास्थ्यकर्मी 50 लाख जीवन बीमा एणिकी स्वास्थ्यकर्मी को 50 लाख टंकार जीवन बीमा जोगे दिया तेबे गोवार मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत एने रविवार सूचना प्रदान करछंती तेबे महामारी संक्रमण में स्वास्थ्यकर्मी आक्रांत सेवा कार्य में नियोजित होइछंती तेबे सेमानकर जीवन प्रति विपद रही यह दृष्टि रखी राज्य सरकार एभली निष्पत्ति ग्रहण करछंती एवं महामारी योद्धा जीवन बीमा करवा सरकार प्रथम कर्तव्य बोली राज्य सरकार कहते एवं केंद्र सरकार प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना अंतर्गत स्वास्थ्यकर्मी बीमा करा यही बीमा योजना डाक्तर नर्स पारामेडिकल कर्मचारी परिमल कर्मी एवं अन्य सामिल हेबो बोली मुख्यमंत्री ट्वीट जोगे सूचना प्रदान करछंती एवं महामारी आक्रांत चिकित्सा करुवा घरोई हॉस्पिटल कर्मचारी एवं यही बीमा योजना सामिल हेबे बोली स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय पक्षरु कहुଯାଇଛି। नंबर 6 40 लाख श्रमिक पाइबे बेकारी भत्ता महामारी प्रभाव चाकरी हरैथिबा शिल्प क्षेत्र में श्रमिक मान मिल बेकारी भत्ता तेबे कर्मचारी राज्य बीमा निगम जरिया यार सदस्य मान सुविधा दिया तेबे अटल बीमित व्यक्ति कल्याण योजना अंश भाव बेकारी हो पड़ा श्रमिक को यही भत्ता मिल
तेबे यार विज्ञप्ति नहीं केंद्र सरकार जारी करिसेंती। तेबे बेकारी भत्ता भाव श्रमिक मानक वेतनर 50% राशि प्रदान करा एवं यही योजना अंतर्गत सदस्य थिबा प्राय 40 लाख श्रमिक एथिरे उपकृत होई पारिबे एवं बेकारी होई पड़िथिबा श्रमिक मानक 3 मास पर्यंत 50% बेकारी भत्ता प्रदान करा एवं जो श्रमिक माने चलित वर्ष मार्च 24 रु डिसेम्बर 31 भितर चाकरी हरइबे सेमानकु एही भत्ता दियाजिबो। नंबर 7 आसिला वर्षा को नहीं बहुत बड़ खबर। आंध्र प्रदेश तलवर्ती पश्चिम केन्द्र उपकूल घूर्णिबलय प्रभाव में आज सकाले उत्तर आंध्र प्रदेश उपकूल और पश्चिम केन्द्र बंगोपसागर उपकूल एक लघुचाप क्षेत्र सृष्टि होइछि एवं संप्रति यार संपृक्त अंचल रहिबा सह दक्षिण पश्चिम दिगरे गति करिबार संभावना अधिक रहिछि। तेबे यार प्रभाव में आसंता 24 घंटा मध्य मालकानगिरी कोरापुट गजपति रायगड़ा नवरंगपुर कंधमाल कलाहांडी गंजाम जिलार अधिकांश स्थान में हालुकारू मध्यम धरणर वर्षा और वज्रपात होबार संभावना रही। एथिसह कोरापुट मालकानगिरी रायगड़ा कलाहांडी गजपति नवरंगपुर जिलार गोटे किंबा दुईटी स्थान में प्रबल अति प्रबल वर्षा होबार संभावना रही। नंबर 8 राज्यर पुणी 10 जनक महामारी मृत्यु। राज्य पर दुख खबर। राज्य पुणी आज 10 जनक महामारी मृत्यु घटी। तेबे यह मिसे राज्य मोट मृत्यु संख्या 626 को वृद्धि पाई। एने राज्य स्वास्थ्य परिवार कल्याण विभाग पक्ष सूचना प्रदान करा जायछि। तेबे 10 मृतकों मध्य खोर्धा जिलूर 3 जन मृतकों मध्य भुवनेश्वर जड़े 67 वर्षीय पुरुष रही बेले जड़े 62 वर्ष वयस्क पुरुष अछंती एवं यह छड़ा खोर्धा जिलार जड़े 60 वर्षीय पुरुष आक्रांत मृत्युवरण करछंती एवं यह छड़ा गंजामर जड़े पुरुष आक्रांत प्राणहानि घटी। तांकर बयस होछि 55 वर्ष एवं सुवर्णपुर जिलार जड़े 84 वर्ष पुरुष आक्रांत मृत्युवरण करछंती। नंबर 9 कृषि भित्तिभूमि पांठी योजना ओडिशा को मिल 2500 कोटी ऋण। चलित वर्ष कृषि भित्तिभूमि पांठी योजना रे कृषक मान ब्यांक और आर्थिक अनुष्ठान गुड़िक 1 लाख कोटी टंका ऋण प्रदान करने व्यवस्था कर ओडिशा को 2500 कोटी टंका ऋण मिल कृषि विभाग प्रमुख सचिव डॉक्टर सौरभ गर्ग कहते। एवं ओडिशा कॉर्पोरेट फाउंडेशन पक्षर आयोजित कृषि व्यवसाय ओडिशा रे सुजोग और परिसर संपर्कित वेबिनार मुख्य अतिथि भाव जोगदे से कहते जे कृषि भित्तिभूमि पांठी योजना जो ऋण मिल ताहा कृषि और कृषि क्षेत्र में निवेश करने को आग्रही थिबा उद्योगी मानक उपकृत हेबे बोली से कहते। एवं राज्य में कृषिजात द्रव्य और शस्य खाद्य उपलब्धता यथेष्ट परिमाण रही क्षेत्र में निवेश करने लगी युवगोष्ठी को आकृष्ट करने हेले आहरी बहुत पदक्षेप ग्रहण करने को पड़ो बोली कृषि और खाद्य उत्पाद विभाग निर्देशक डॉक्टर एम मुथु कुमार कहते। नंबर 10 अनुभव वर्षा विवाद मामला रे मुह खोली अनुभव को वकिल कहले एमिति कथा। अनुभव वर्षा विवाद मामला रे अनुभव को वकिल अश्विनी दुबे मुह खोली। तेबे से कहते विवाह विच्छेद क्रूरता एक बड़ कारण बोली से कहते एवं आहरी मध्य कहते जे कोर्ट यही घटना को गंभीरता भाव विचार करेंगे एवं अन्य पक्षरे उभय सोशल मीडिया निज पक्ष रखुंट तेणु यह डिजिटाल एविडेंस भाव ग्रहण कर से कहते। तेबे वैवाहिक जीवन सुखमय न क्रूरतार कारण तेणु एभली घटना उभय को समय दि जाए जदि से माने परस्पर राजी न होती तेबे तांको चाप दिज्व ना तेणु क्रूरतार प्रमाण न हो तेबे कोर्ट यह गंभीरता भाव विचार करेंगे बोली अश्विनी दुबे कहते। नंबर 11 आसिला ऋण छाड़ को नहीं बहुत बड़ खबर। एबे भी आसिला ऋण छाड़ को नहीं बहुत बड़ खबर। तेबे महामारी एबे तार कहीं द्रुत गति बढ़ी चली एबे लोकों शत्रु एबे महामारी पलटि जाइए एवं यही महामारी समय लोकों मुहरे हस ना त्या सहित रोजगार सहित अन्न छड़े नहीं। तेबे एपरी संकट में एबे संग्राम करछंती जनता एवं एपरी समय यही ऋण को नहीं केतेक माइक्रो फाइनान्स बैंक मैंने कि गवर्नमेंट बैंक मैंने यही ऋण सुझावाई समस्त को बाध्य करछंती। तेबे यहां दृष्टि रखी केतेक स्वयं सहायक गोष्ठी आरंभ कर विरोधी दल प्रमुख नेता मैंने यही ऋण छाड़ को नहीं एबे प्रतिवाद सांग को सरकार को अभियोग करछंती एबे हाईकोर्ट रे द्वारस्थ होइछंती। तेबे यही अभियोग रे से माने सरकार को दाबी करछंती कि आमको समय दिया जाऊ कि नहेले 40 रु 50% ऋण छाड़ हे बोली से माने सरकार को अभियोग करछंती कि हाईकोर्ट रे यही अभियोग करछंती एवं सरकार आउ मध्य यही ऋण छाड़ को नहीं एबे बंदर पड़ जाइथिबा सूचना रही। तो भाई मैंने यही ऋण विषय को नहीं आमर मत सरकार 40% ऋण छाड़ करंतु बोली आमे चाहूँ एवं आपण मत केते पैसा ऋण छाड़ हेले आपण हेल्पफुल रहिबो आमको निश्चय कमेंट करी जणांतु एवं आउ मध्य खूब शीघ्र यही विषय को निष्पत्ति नियाजिबार योजना रही बोली सूचना रही। नंबर 12 5 वर्ष पर सरकारी चाकरी हेब स्थायी। उत्तर प्रदेश में एणिकी सरकारी चाकरी नियुक्ति मिलिबार 5 वर्ष पर स्थायी हेब। एणु मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ सरकार खूब शीघ्र यही आईन आनिबाकु जाइछंती। तेबे 5 वर्ष पर प्रवेशन पर चाकरी स्थायी हेब एवं नियुक्ति मिलिबा समय एने चुक्ति कराजिबो।
ଏବଂ ଆଉ ମଧ୍ୟ କହିଛନ୍ତି ଯେ ପ୍ରଥମେ ଠିକା ନିଯୁକ୍ତି ତାପରେ କର୍ମଚାରୀଙ୍କ ଦକ୍ଷତା ଅନୁସାରେ ଏହାକୁ ସ୍ଥାୟୀ କରାଯିବ ଏବଂ ପ୍ରବେଶନ ସମୟରେ କାର୍ଯ୍ୟ ଦକ୍ଷତା ଭଲ ନଥିଲେ କର୍ମଚାରୀଙ୍କୁ ଚାକିରିରୁ ବାହାର କରି ଦିଆଯିବ ଏବଂ ଗ୍ରେଡ୍ ବି ଓ ଗ୍ରେଡ୍ ସି ନିଯୁକ୍ତି ପରୀକ୍ଷାରେ ଯୋଗୀ ବଡ଼ ଧରଣର ପରିବର୍ତ୍ତନ କରିବାକୁ ଯାଉଥିବା ଜଣାପଡ଼ିଛି। ତେବେ ପୂର୍ବରୁ ରାଜ୍ୟରେ ସରକାରୀ ନିଯୁକ୍ତି କ୍ଷେତ୍ରରେ 1ରୁ 2 ବର୍ଷ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ପ୍ରବେଶନ ସମୟ ରହୁଥିଲା। ଏବେ ଏହାକୁ ପରିବର୍ତ୍ତନ କରାଯିବ। ନମ୍ବର 13 ପୁଣି ଥରେ ଗୁଗଲ ପ୍ଲେ ଷ୍ଟୋରରୁ ହଟିଲା 17ଟି ବିପଦପୂର୍ଣ୍ଣ ଆପ୍। ଜୁଲାଇ ଓ ସେପ୍ଟେମ୍ବର ଦ୍ୱିତୀୟ ସପ୍ତାହରେ ଗୁଗଲ ପ୍ଲେ ଷ୍ଟୋରରୁ 17ଟି ଆପ୍ ହଟାଇଛି ଏବଂ ଏହି ଆପ୍ ମାଲୱେୟାର ଇନଫେକ୍ଟେଡ୍ ଥିବା ନେଇ ଅଭିଯୋଗ ହୋଇଥିଲା ଏବଂ ଜୁଲାଇରେ ପ୍ଲେ ଷ୍ଟୋରରୁ 11ଟି ଆପ୍ ହଟାଇ ଯାଇଥିବା ବେଳେ କିଛି ଦିନ ତଳେ 6ଟି ଆପ୍କୁ ବ୍ୟାନ୍ କରାଯାଇଛି ଏବଂ ବର୍ତ୍ତମାନ ଗୁଗଲ ପ୍ଲେ ଷ୍ଟୋରରୁ ସେହି 17ଟି ଆପ୍ ଉପଲବ୍ଧ ହେବ ନାହିଁ ଓ ୟୁଜର୍ସ ବି ଡାଉନଲୋଡ୍ କରିପାରିବେ ନାହିଁ। ଏହି 17ଟି ଆପ୍ ପ୍ଲେ ଷ୍ଟୋରରେ ଉପଲବ୍ଧ ନାହିଁ। ଯେଉଁ ୟୁଜର୍ସ ଏହି ଆପ୍କୁ ନିଜ ଫୋନ୍ରେ ଡାଉନଲୋଡ୍ କରିଛନ୍ତି ତୁରନ୍ତ ଡିଲିଟ୍ କରିବାକୁ କମ୍ପାନୀ ତରଫରୁ କୁହାଯାଇଛି। ନମ୍ବର 14 ଆଜି ପୁଣି କମିଲା ସୁନାର ଦାମ। ଦେଶରେ ପୁଣି ଥରେ କମିଛି ସୁନାର ଦାମ। ତେବେ ଗତକାଲି ସନ୍ଧ୍ୟା ସୁଦ୍ଧା 22 କ୍ୟାରେଟ୍ ସୁନାର ମୂଲ୍ୟ 10 ଗ୍ରାମ ପ୍ରତି 40 ଟଙ୍କା କମି 49,450 ଟଙ୍କା ପହଞ୍ଚିଥିବା ବେଳେ 24 କ୍ୟାରେଟ୍ ସୁନାର ମୂଲ୍ୟ 10 ଗ୍ରାମ ପ୍ରତି 40 ଟଙ୍କାର ହ୍ରାସ ପାଇ 50,450 ଟଙ୍କାରେ ପହଞ୍ଚିଥିବା ରେକର୍ଡ କରାଯାଇଛି। କିନ୍ତୁ ଭୁବନେଶ୍ୱର ବଜାରରେ କିଛିଟା ଅଧିକ ହ୍ରାସ ପାଇଛି ସୁନା ଦର। ତେବେ 22 କ୍ୟାରେଟ୍ ସୁନାର ମୂଲ୍ୟ 10 ଗ୍ରାମ ପ୍ରତି 350 ଟଙ୍କା କମି 48,910 ଟଙ୍କାରେ ପହଞ୍ଚିଥିବା ବେଳେ 24 କ୍ୟାରେଟ୍ ସୁନାର ମୂଲ୍ୟ 10 ଗ୍ରାମ ପ୍ରତି 370 ଟଙ୍କା କମି 53,350 ଟଙ୍କାରେ ପହଞ୍ଚିଥିବା ରେକର୍ଡ ହୋଇଛି। ନମ୍ବର 15 ଆସିଲା କାଲିଆ ଯୋଜନାକୁ ନେଇ ବହୁତ ବଡ଼ ଖବର। ଏବେ ବି ଆସିଲା କାଲିଆ ଯୋଜନାକୁ ନେଇ ବହୁତ ବଡ଼ ଖବର। ତ ଭାଇମାନେ ଆସୁଛି କାଲିଆ ଯୋଜନାରେ ନୂଆ ଲିଷ୍ଟ ସାଙ୍ଗକୁ ଆର୍ଥିକ ସହାୟତା ଏବଂ ଏହି ଯୋଜନାରେ ଏବେ ବର୍ତ୍ତମାନ ସୁଦ୍ଧା 80% ହିତାଧିକାରୀଙ୍କ ଯାଞ୍ଚ ଏବେ ସରିଯାଇଛି ଯାହାକି ଆପଣମାନେ ଏବେ ଚାହିଁଲେ ଆପଣଙ୍କ ଡକୁମେଣ୍ଟକୁ ନିଜର ଆଧାର କାର୍ଡ଼ କିମ୍ବା ଆପଣଙ୍କ ଟୋକନ ନମ୍ବର ସାହାଯ୍ୟରେ ଆପଣ ଚେକ୍ କରିପାରିବେ ଏବଂ ଯେଉଁମାନେ ପ୍ରଥମ କିସ୍ତି କିମ୍ବା ଦ୍ୱିତୀୟ କିସ୍ତିର ଟଙ୍କା ପାଇଥିଲେ ପୁଣି ସେମାନଙ୍କୁ ଏଥିରେ ତୃତୀୟ କିସ୍ତି ବାବଦରେ ଆର୍ଥିକ ସହାୟତା ମିଳିପାରିବ। ତେବେ ସେମାନଙ୍କର ଯଦି ଇଲିଜିବୁଲ୍ ଷ୍ଟାଟସ୍ରେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଇଲିଜିବୁଲ୍ ଶୋ କରୁଛି ତେବେ ଆର୍ଥିକ ସହାୟତା ପୁଣି ସେମାନଙ୍କୁ ତୃତୀୟ କିସ୍ତି ବାବଦରେ ମିଳିପାରିବ ଯାହାକି ସେମାନଙ୍କ ପାଇଁ ବହୁତ ବଡ଼ ଖୁସି ଖବର ଏବଂ ଏହି ଯୋଜନାରେ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ଭାବେ ଯାଞ୍ଚ ପ୍ରକ୍ରିୟା ସରିଲେ ଯାଇ ଆର୍ଥିକ ସହାୟତା ମିଳିବାର ସୂଚନା ରହିଛି। ତେଣୁକରି ଆପଣମାନେ ଆଉ କିଛି ଦିନ ଅପେକ୍ଷା କରନ୍ତୁ ଏବଂ ଯେଉଁଦିନ ଏହି ଟଙ୍କା ଦେବାର ତାରିଖ ଘୋଷଣା ହୋଇଯିବ ଏହି ଯୋଜନା ମାଧ୍ୟମରେ ଆମେ ଆପଣଙ୍କୁ ଆଉ ଗୋଟେ ଭିଡ଼ିଓ ମାଧ୍ୟମରେ ଆମ ଏହି ଚ୍ୟାନେଲ ମାଧ୍ୟମରେ ସର୍ବପ୍ରଥମେ ଜଣାଇଦେବୁ। ତାକୁ ଦେଖି ଆପଣ କନଫର୍ମ ହୋଇଯିବେ। ସେଥିପାଇଁ ଆମ ସହ ସଦା ସର୍ବଦା ଯୋଡ଼ି ହୋଇ ରହିଥାନ୍ତୁ।